अर्जुन, तुम हमेशा स्वयं को धर्म का रक्षक मानते हो, लेकिन क्या तुम सच में धर्म के मार्ग पर हो? तुमने बिना सोचे समझे अपने ही भाई को शत्रु मान लिया। कर्ण, तुम स्वयं को दानवीर और महान योद्धा कहते हो, लेकिन अधर्म का साथ देकर क्या तुम सच में अपने कर्तव्य पर चल रहे हो? तुमने दुर्योधन का साथ देकर अन्याय को बल दिया। मैंने केवल अपनी मित्रता निभाई है अर्जुन। क्या यह अधर्म है कि मैंने उस व्यक्ति का साथ दिया जिसने मुझे अपनाया जब दुनिया ने मुझे तिरस्कृत किया? क्या यह अधर्म है कि मैंने उस गुरु द्रोण और परशुराम से विद्या प्राप्त की जिन्होंने मुझे केवल इसलिए ठुकरा दिया क्योंकि मैं सूत पुत्र था? कर्ण, तुम स्वयं को दानवीर और महान योद्धा कहते हो, लेकिन अधर्म का साथ देकर क्या तुम सच में अपने कर्तव्य पर चल रहे हो? तुमने दुर्योधन का साथ देकर अन्याय को बल दिया। मैंने केवल अपनी मित्रता निभाई है अर्जुन। क्या यह अधर्म है कि मैंने उस व्यक्ति का साथ दिया जिसने मुझे अपनाया जब दुनिया ने मुझे तिरस्कृत किया? क्या यह अधर्म है कि मैंने उस गुरु द्रोण और परशुराम से विद्या प्राप्त की जिन्होंने मुझे केवल इसलिए ठुकरा दिया क्योंकि मैं सूत पुत्र था? यह सत्य है कि समाज ने तुम्हारे साथ अन्याय किया, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं कि तुम अन्याय का समर्थन करो। धर्म व्यक्ति की जाति नहीं देखता, उसके कर्म देखता है। अगर तुम चाहते तो स्वयं धर्म की राह पर चल सकते थे, मगर तुमने क्रोध और प्रतिशोध को अपनाया। अर्जुन, तुमने जीवन भर गुरु, भाई और कुल का संरक्षण पाया है। तुम्हें कभी यह अनुभव नहीं हुआ कि समाज द्वारा ठुकराए जाने का दर्द क्या होता है? मुझे सदा ही मेरे जन्म से आंका गया, मेरे परिश्रम से नहीं। लेकिन कर्ण, क्या यह उचित था कि तुमने द्रौपदी का अपमान होते देखा और कुछ नहीं किया? क्या यह उचित था कि तुमने अभिमन्यु के वध में सहमति दी? यह सब धर्म के विपरीत था। मैं मानता हूं कि मुझसे भूलें हुई अर्जुन, लेकिन यह भी सत्य है कि इस युद्ध में हम दोनों ही अपने कर्तव्य को निभाने आए हैं। यह रणभूमि है, यहां न कोई मित्र है न कोई शत्रु, केवल धर्म और अधर्म का निर्णय होगा। यदि ऐसा है तो मैं अपने धर्म का पालन करूंगा और तुम्हें परास्त करूंगा कर्ण। और मैं अपना अंतिम प्रयास करूंगा यह सिद्ध करने के लिए कि सूतपुत्र भी किसी क्षत्रिय से कम नहीं। आओ अर्जुन, इस युद्ध का निर्णय अब केवल हमारे बाण ही करेंगे।